विंटर्स आर हियर। आई होप आप सभी लोग घर पे अच्छा फूड एंजॉय कर रहे होंगे, बट विंटर्स इज ऑल्सो अ टाइम जब बॉडी का इम्यून सिस्टम थोड़ा वीक हो जाता है और कोल्ड कफ ये सभी कॉमन हो जाते हैं। इम्यूनिटी सिस्टम बॉडी का वो ऑर्गन्स और प्रोसेस होते हैं जो बॉडी को बैक्टीरिया, वायरस, इन्फेक्शंस इन सब से बचाते हैं और फाइट करने में हेल्प करते हैं, और इसीलिए अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग रखना बहुत ज़रूरी है, एंड स्पेशली इन विंटर्स। सो वेलकम टू एक्सरसाइजर एंड दिस इज सरगम गेरा। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी 4 विंटर इम्यूनिटी ड्रिंक्स जो आप घर पे बहुत सिंपल तरीके से बना सकते हैं और कॉमन कोल्ड और कफ इन सब से इजीली बच सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे फूड आइटम्स जो आप अपनी डेली डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं जो आपके इम्यून सिस्टम को और स्ट्रॉन्ग बनाएंगे। सो लेट्स स्टार्ट। Our first immunity drink is जिंजर सिनेमन टी। बनाने के लिए हम लेंगे 2 से 3 इंच अदरक, 1 से 2 दालचीनी, 4 से 5 इलायची, थोड़ी सी साबुत काली मिर्च और 8 से 10 लौंग, और इसको क्रश करके एक जिंजर स्पाइस मिक्स बना लेंगे। मिक्सचर रेडी होने के बाद पैन में हम लेंगे 2 से 3 कप पानी और उसमें ऐड करेंगे जिंजर स्पाइस मिक्स। वी विल ऐड 1 स्पून ऑफ जैगरी पाउडर यानी शक्कर, और इसको बॉयल होने दें। और इसको तब तक बॉयल करना है जब तक कि पानी 1 कप ना रह जाए। इसके बाद हम इसको छान लेंगे और ऐड करेंगे 1 स्पून लेमन जूस एंड वी विल मिक्स इट। दिस जिंजर सिनेमन टी हैज ग्रेट एंटी इंफ्लेमेटरी एंड एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज जो नेचुरली वायरस और बैक्टीरिया से फाइट करने में आपको बहुत हेल्प करेगी, एंड यू कैन कंज्यूम इट ऑन डेली बेसिस ड्यूरिंग विंटर्स। Our next drink is आयुर्वेदिक गोल्डन मिल्क। आइए देखते हैं उसे कैसे बनाना है। पैन में हम लेंगे 2 कप दूध, उसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी कच्ची हल्दी। अगर आपके पास कच्ची हल्दी नहीं है तो आप नॉर्मल हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं। 1 चम्मच ऐड करेंगे क्रश्ड जिंजर यानी अदरक, थोड़ा सा क्रश्ड पेपर, सिनेमन पाउडर, और हम ऐड कर रहे हैं 1 चम्मच घी, और इसको अच्छे से मिक्स कर लें। और तब तक मिक्स करें जब तक कि दूध में बॉयल ना आ जाए। दो से 3 मिनट बॉयल होने के बाद मिल्क को छान लें और उसमें ऐड करें 1 स्पून ऑफ हनी। टर्मरिक एक नेचुरल एंटीबायोटिक है और ये मिल्क कॉमन कोल्ड और कफ से फाइट करने में आपको बहुत हेल्प करेगा। आप इसको रात को सोने से पहले कंज्यूम करें और ये आपको एक गुड क्वालिटी स्लीप में भी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। वन मोर ग्रेट इम्यूनिटी बूस्टर इज जिंजर आंवला शॉट। हम लेंगे 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच आंवला जूस, pinch of crushed pepper and 1 spoon honey, and just mix it. आप दिन में किसी भी टाइम पे सिंपली इसको सिप करें और ऊपर से थोड़ा सा ल्यूकवार्म वाटर कंज्यूम करें। आंवला इज रिच इन विटामिन सी एंड जिंजर एंड पेपर हैव great antioxidant properties, so this is a very good immunity booster. Our next tasty winter immunity booster is बादाम मिल्क, और जिसे हम बिना वाइट शुगर यूज किए घर पे बनाएंगे। हम 1 कप आलमंड को
बिना ऑयल यूज किए रोस्ट कर लेंगे फॉर अबाउट 2 to 3 minutes until they turn little golden. थोड़े क्रिस्प होने के बाद गैस ऑफ कर दें और बादाम को थोड़ा सा ठंडा होने दें। ठंडे हुए रोस्टेड बादाम को डालेंगे ग्राइंडर में और ऐड करेंगे 2 से 3 इलायची और थोड़ा सा केसर। और अब हम इसको ग्राइंड करके इसका पाउडर बनाएंगे। ये बन गया हमारा बादाम पाउडर और हम इसमें ऐड कर रहे हैं जैगरी पाउडर यानी शक्कर। और इस मिक्सचर को आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लें। और बादाम मिल्क के लिए पैन में लेंगे हम 1 गिलास दूध और उसमें ऐड करेंगे 2 चम्मच बादाम मिक्स और उसको बॉईल कर लेंगे फॉर 2 minutes। You simply pour it into a glass and it is ready to serve. This delicious badam milk is full of vitamins and nutrients, especially vitamin E जो आपकी immunity को बहुत strong बनाता है। So these were the 4 winter immunity drinks जो आप simply घर पे बना सकते हैं। Do try them at home and let me know कि आपको कितना फायदा हुआ। Now let's talk about those food items जो आप अपनी daily diet में ज़रूर include करें। First is red bell pepper। वो immunity के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि उसमें citrus fruits की comparatively 3 times ज़्यादा vitamin C होता है। Next is garlic, जिसमें एक कंपाउंड होता है नोन एज एलिसिन विच इज अ स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक एंड एंटीऑक्सीडेंट। क्योंकि विंटर्स का सीजन है तो कैरेट्स को भी आप अपनी डाइट में जरूर इंक्लूड करें बिकॉज उसमें बहुत सारे विटामिन्स होते हैं और होते हैं मिनरल्स लाइक आयरन, जिंक, कॉपर विच आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर गुड इम्यून सिस्टम। स्पिनच को इंक्लूड करने से भी बहुत बेनिफिट होता है क्योंकि उसमें होता है बीटा कैरोटीन जो हमारी बॉडी में विटामिन ए में कन्वर्ट होता है और जिससे बॉडी की इन्फेक्शन फाइट एबिलिटी इंक्रीज होती है। डार्क चॉकलेट इज ऑल्सो ग्रेट फॉर बूस्टिंग इम्यूनिटी क्योंकि उसमें एक एंटीऑक्सीडेंट होता है थियोब्रोमाइन जो बॉडी के सेल्स को फ्री रेडिकल से प्रोटेक्ट करता है। बट एज डार्क चॉकलेट इज बिट हाई इन कैलोरीज सो आप उसको मॉडरेशन में ही खाएं। गिलोय इज वन मोर आयुर्वेदिक हर्ब जिसे आप अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं क्योंकि इट इज अ पावर हाउस ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स और ये बॉडी से टॉक्सिन्स को फ्लश आउट करने में और इन्फेक्शन से फाइट करने में बहुत हेल्पफुल है। सो दिस वॉज टूडेज वीडियो। आई होप ये चारों ड्रिंक्स आपको इम्यूनिटी बूस्ट करने में बहुत हेल्प करेंगी। कीप लविंग द चैनल एंड कीप सपोर्टिंग। और अगर किसी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज डू इट राइट नाउ so that we can keep making such useful content. I'll be back with next video very soon. And as I always say, follow your passion, follow your dreams and stay fit.